हेलो मैकेनिक भाई, हमारे पास एक यूनिकॉर्न गाड़ी आया है और जब भी ब्रेक मारता है चूँकि लाइनर आवाज़ कर रहा था और जब भी ब्रेक मारता ब्रेक पकड़ ले रहा था, तो इसके लिए हम लोग एक पेट्रोल लेंगे और पेट्रोल से मारने के बाद बाल पेपर से अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे। देख सकते हैं आप लोग, साफ़ करने के बाद कपड़े से साफ़ करने के बाद एयर मार देंगे हम लोग। आप लोग देख सकते हैं कि इस तरह से आप लोग भी घर पे भी कर सकते हैं कि आपका लाइनर का सोल्व हो जाए। हम लोग बालू पेपर के से लेके इससे भी लाइनर भी साफ़ कर चुके हैं और देख सकते हैं कि आप लोग कैसे हो चुका है नया। और इसी तरह से हम लोग इसको 12 नंबर बोल्ट टाइट करेंगे ड्रम का और एक्सल भी फिटिंग कर रहे हैं। तो हम लोग को टायर फिटिंग हो चुका है, आप देख सकते हैं किस तरह से फ्री हो गया है। हम लोग ब्रेक भी मारेंगे फिर भी आवाज़ नहीं कर रहा है, मस्त हो गया है। इस तरह से आप लोग भी कीजिए और लाइनर का आवाज़ आएगा ही नहीं आएगा, ये 100%।